वेलकम फ्रेंड माई जी गुरु जी चैनल में। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, जय हिंद। मैं आपको आज एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में बताना चाह रहा हूँ जो आप सभी यूज़ करते हैं मगर आपको ख़राब हो जाता है। जैसे आपका एक मोबाइल है और मोबाइल आप यूज़ करते हो, उसके साथ आपको हेडफोन बहुत ज़रूरत पड़ती है कॉल करने के लिए, म्यूजिक सुनने के लिए, गाना गाने के लिए, वीडियो देखने के लिए। तो इसीलिए मैं एक ऐसा चीज़ बताया जा रहा हूँ जिससे आप बिना हेडफोन की सहायता से देख सकते हैं। आपका हेडफोन हर 1-2 महीने में ख़राब हो जाता है या 6 महीने में ख़राब हो जाता है, तो इसका क्या विकल्प है। आप उसको लगा के घूमते हैं, कार में सब कुछ देखता है, आप गाना सुनते हैं, बात करते हैं, आपको भी अच्छा नहीं लगता, समाज को अच्छा नहीं लगता। आप लोग कहते हैं दिन भर बात करता है, क्या पढ़ता है क्या नहीं पढ़ता है। तो मैं एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में लेकर आया हूँ जो आपको कान में लगा लीजिए, किसी को पता भी नहीं चलेगा। छोटा सा डिवाइस है, उसका नाम ब्लूटूथ है। तो आज हम जानते हैं उसके बारे में, कौन सा ब्लूटूथ सबसे अच्छा है, किसकी फ्रीक्वेंसी सबसे अच्छी है और कौन सा सस्ता है और सबसे अच्छा है। तो चलिए देखते हैं। सैमसंग 520 रुपये का है। ये ब्लूटूथ है जो हमारे मोबाइल से कनेक्ट होके हमें गाना, म्यूजिक सब कुछ सही सुनाई देगा और इसकी आवाज़ बहुत अच्छी होती है। सैमसंग कंपनी का तो आप जानते ही हैं, हर चीज़ अच्छी होती है। बस कुछ मोबाइल को छोड़ के जिसकी बैटरी ब्लास्ट कर देती है। और ये किससे चलती है, बैटरी, इसको भी चार्ज करना पड़ता है और ये एक कान में आवाज़ देती है, दूसरे तार लगाना पड़ता है। और एक बार इसको आप चार्ज कर देंगे तो आपका ये 4 घंटा चलेगा, 4 घंटा 5 घंटा चलेगा। अगर आप गाना लगातार सुनते हैं तो आपका 4 घंटा ये आराम से चलता है। और अगर आपका कोई कहता है 12 घंटा चलता है तो फालतू है। और सबसे अच्छा है 520 का है, और बाकी सब लेंगे सिस्का और किसी कंपनी का तो सोनी का, वो तो आपको 1900 का मिलेगा, उससे कम नहीं मिलेगा। सैमसंग का सबसे सस्ता है 520। ऑफलाइन मैंने इसको लिया था 450 में, तो मुझे 70 रुपये का उसने डिस्काउंट दिया था बहुत कहने पे। आइए तब देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है। तो इसके अंदर मैं निकालता हूँ तो मुझे दिखाई देता है एक ब्लूटूथ, और ये ब्लूटूथ है और इसका कवर है, ये ब्लूटूथ है। ये ऐसा मिलेगा आपको ब्लूटूथ सैमसंग। मैंने इसको यूज़ किया है और अच्छी आवाज़ है, यहाँ से आप बोल भी सकते हैं, माइक्रोफोन है। और ब्लूटूथ 4.1 है, ब्रांडेड है सैमसंग। ऐसा है, बहुत अच्छा लुक है, ब्लैक कलर का है। यहाँ बटन है और आप इसको ऐसे दाबेंगे तो यहाँ पे ये देखिए लाल लाल चालू हो जाएगा और ये आपका डिवाइस खुजने लगेगा जब तक पेयर ना हो जाए। और अगर आप इसको बंद करना चाहते हैं तो इसको 4 सेकेंड ऐसे दाबे रहिए तो क्या होगा, ये आपका बंद हो जाएगा। फिर नीला नीला लाल लाल जल के आपका बंद हो जाएगा, स्विच ऑफ हो जाएगा। और इसके साथ बहुत अच्छा मिलता है, ये देखिए ये तार है। तार क्या करता है, जैसे आप दूसरे कान में, एक कान में तो है तो आप दूसरे कान में इसको ऐसे सुनना चाहते हैं तो आप इस तार को ऐसे लगा लीजिए और आप ये दूसरे कान में ईयर में आपको लगा लीजिए, आपको दोनों कान में आवाज़ आएगा, बहुत अच्छी आवाज़ आती है। मैंने चेक किया है लगा के। और इसके साथ मिलता है एक चार्जर, बहुत छोटा चार्जर है और बहुत छोटा दिया है मगर अच्छा है इसको चार्ज करने के लिए। इसको चार्ज करने का बहुत अच्छा साधन है, इसको आप ऐसे लगा लीजिए और आप इसको ऐसे चार्ज कर सकते हैं, जिससे क्या होगा कि ये आपका चार्ज हो जाएगा। तो आपका ये चार्ज होता है सिर्फ आधा घंटा 1 घंटा में आपका फुल चार्ज हो जाएगा। जब ये चार्ज हो जाता है यहाँ पे नीली बत्ती जलने लगती है और जब चार्ज होता है तो यहाँ पे लाल जलने लगता है। तो इसका आप ध्यान रखिएगा कि जब यह लाल जले तो चार्ज हो रहा है, जब नीली जल जाए तो इसको मतलब चार्ज फुल हो गया, इसको निकाल लीजिएगा। नहीं तो कई रात भर लगा के छोड़ देते हैं तो इससे क्या होता है कि कुछ डैमेज हो जाता है। तो इसकी बैटरी बहुत हल्की है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये ऐसे मिलता है, देखिए ऐसे मिलेगा आपको और इसमें ये पैकेट है। तो अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो इसको यूज़ कर सकते हैं, अच्छा प्रोडक्ट है, सैमसंग का सस्ता है।
और बढ़िया भी है। तो आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए।